ये जिंदगी चल तो रही थी, पर तेरे आने से मैंने जीना शुरू किया। और अब तकदीर यही है कि तेरे हर एक ख्वाब को पूरा करूं, तुझे जिंदगी दूं। तुम मुझे इस भीड़ में पहचानोगे कैसे? मैं आईने में अपना चेहरा भूल सकता हूं, तुम्हारा कभी नहीं। इतना प्यार कब हुआ मुझसे? मेरी आशिकी अब तुम ही हो।